अस्सलाम वालेकुम। अच्छा दोस्तों, ये फ़ोन था मेरे पास एक अपना A5s। तो इसके अंदर प्रॉब्लम ये थी कि इसको कोड लगा हुआ था और जो है ना इसको अपना कोड खोलना था। तो कोड खोलने के लिए इसका पावर की ही जो डाउन बटन है वो काम नहीं कर रहा था। तो जब मैंने इसको ट्रेस किया तो इसका पावर की CPU से ही नहीं आ रही थी। तो ये देखें, किसी ने इसको खुरचा भी हुआ है। ये देखिए, आप नज़र आएगी आपको। ये सारा खुरचा हुआ है इसको। पॉइंट ढूंढने की कोशिश की है लेकिन नहीं हुआ। तो अब मैं इसको क्या करूँगा कि इसकी MMC उतार के UFI से डायरेक्ट इसको कोड ओपन करके दोबारा लगा दूँगा। Okay, let's go. ये इसका बटन दबाओ, CPU हुआ है। जहाँ से यहाँ तक मैं ट्रेस किया था, ये लाइन है। मैं उतारूँगा, बल्कि उतार के कोड ओपन करके कैमरे को बोतल में लगा के हीट का ख्याल करना है कि CPU को हीट ना लगे। CPU की हीट लग गई तो सारा काम आपका ख़राब हो जाएगा। कभी कभार छोटे छोटे काम करने के लिए बड़ा काम करना पड़ जाता है, ऐसा भी हो जाता है। एक काम करते हैं, तो जैसे क्या लगा दिया, डायरेक्ट जब चेक किया तो पैनल आपका पैनल में इशू है। पैनल नया लगाओगे ओके है। चलो पैनल या तो फिर हो सकता है पैनल निकाल के अंदर से लाइन ब्रेक हो गई है, पर मैंने IC चेंज कर दिया, सारा कुछ कर दिया, फिर भी लाइट वोल्टेज तो बन रहे हैं लेकिन लाइट नहीं आई। का मतलब क्या होता है कि पैनल खराब है। चार्जिंग हो गया।